बताइए क्या लग रहा है अभी आपको, क्या प्रॉब्लम आ रही है? मेरे जो प्रॉब्लम है वो लेफ़्ट साइड में बिल्कुल स्टिफ हो गया है, मतलब शोल्डर और जो नेक है वो बिल्कुल स्टिफ हो गई है। तो उस वजह से क्या होता है इसमें, मतलब अभी कल भी हुआ था कि हल्के से करंट्स आ रहे थे, ये था। एक हाथ में हल्का सा करंट्स आ रहा है और बाकी ये पेन आपको कंटिन्यू है? जी, ये और ये बहुत ज़्यादा टिल्ट हो रहा है ना? हाँ हाँ, ये छूने पे भी पेन आ रहा है। इस साइड है कुछ? इस साइड नहीं है, इस साइड नहीं है, सिर्फ राइट साइड आ रहा है। सिर्फ लेफ्ट साइड पूरा। ठीक है, लेडी काटना नहीं, चला दे। थोड़ा नीचे जाएंगे और ब्रीथ इन, आउट। ब्रीथ इन, आउट। उल्टे हो जाएंगे बैक। ओके, अब आप नीचे जाएंगे थोड़े से और नीचे डॉक्टर साहब आवाज़ बंद रखो। थोड़ा सा और नीचे आएंगे। ओके, बस ठीक है। सांस लेंगे, आउट, अगेन, आउट, अगेन, आउट, अगेन, आउट। बैठ जाइए, करवट जाइए, फिर से बैठ जाइए आराम से। ठीक है, ओके। लूज, हाँ लूज छोड़ेंगे बिल्कुल इजी। लूज, हाँ हाँ हाँ। सांस लेंगे, छोड़ेंगे, ये सांस लेंगे, आउट, दोनों हाथ यहाँ पे लगाएं, थोड़ा टाइट है। ब्रीथ इन, आउट, ओके, छोड़ देंगे।
थोड़ा सा वो करके देखो यहीं पे। कैसा लग रहा है? बहुत हल्का पहले से, बेटर है? बेटर, काफ़ी बेटर। ठीक है।